अगर आप डिस्क्रिप्शन में लिंक ढूंढ रहे हैं तो रुक जाइए। हेलो गाइस, मैं आज आप लोगों के लिए लाया हूँ 2 सालों की मेहनत। बोले तो पिछले 2 सालों में जितने भी मैंने साउंड इफेक्ट यूज किया हूँ वो सब कुछ, वो भी बिल्कुल फ्री। इन 2 सालों की मेहनत के लिए आप सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं और शेयर कर दो अपने सभी एडिटर दोस्तों के पास। डाउनलोड कहाँ से करना है वो जानने से पहले एक छोटा सा प्रीव्यू ले लेते हैं। गूगल ड्राइव का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप लोगों को फुल एडिटिंग मटेरियल पैक का वीडियो चाहिए तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।